एक ट्रेन तेज रफ्तार से आकर मोटू का घर उड़ा देती है। मोटू बहुत गुस्से में आ जाता है और वहीं पास के छोटे स्विमिंग पूल में एक वाटर स्लाइड बनाते हैं और उस पर फिसलकर खूब मजा लेने लगता है। लेकिन फिर वहीं ट्रेन आकर उस वाटर स्लाइड को भी तोड़ देती है। मोटू गुस्से में बहुत जोर जोर से चिल्लाता है और मोटू दौड़ता हुआ पास के जंगल में जाता है। पेड़ काटकर उससे एक नया घर बनाता है ताकि ट्रेन बगल से निकल सके। लेकिन एक बार फिर वही ट्रेन आकर नए घर को भी तोड़ देती है। मोटू फूट फूट कर रोने लगता है। फिर किसी ने लाइक सब्सक्राइब नहीं किया